वेलकम बैक गाइस। आज हम अब्दुल्ला के साथ आए हुए हैं अपने घर के करीब एक पहाड़ी पे, और अब हम ऊपर जाएंगे और जो पिक्चर क्लिक करेंगे। और अच्छा था तो इसके हम आगे ऊपर कूद लेंगे, फिर हम चलेंगे ऊपर पहाड़ पे। ये अभी चढ़ रहे हैं हम, और 4-5 पिक्चर कलेक्ट करके फिर आएंगे और ठीक है इंशाल्लाह। गाइस अब हम पहुंच गए ऊपर, और ये है ऊपर का नज़ारा। ये देख ले आप, ये सब जो है बहुत ज़बरदस्त व्यू आ रहा है यार। और ये है शहमंसूर टाउन जो आपको नज़र आ रहा है। ये शहमंसूर का डबल रोड है जो मशहूर है इधर। और हम आए थे अभी दूध के लिए, लेकिन हम ऊपर आ गए कुछ पिक्चर कलेक्ट करने के लिए। तो अब हम अपने पिक्चर लेंगे और देन उसके बाद जाएंगे। तो जी गाइस, अब हमने पिक्चर ले लिए है और अब हम जा रहे हैं ऊपर दोबारा नीचे। तो ये है व्यू और हम जा रहे हैं नीचे इंशाल्लाह।